Hello kids. Welcome to PS classes. Our objective is to create love for education. Let's begin with the video. हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? स्वागत है सभी बच्चों का मेरे चैनल पे। मेरा नाम है पिंकी सिंघल और मैं हूँ एक मदर टीचर। तो बेटा आज हम करने वाले हैं हमारा Y का फाइनल साउंड। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि Y हमारा 3 तरह से साउंड करता है। इनिशियल में है तो उसका साउंड अलग होता है, लास्ट में है तो अलग होता है, मिडल में हो तो अलग होता है। ठीक है बेटा, तो ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था और उसमें मैंने सिर्फ इनिशियल साउंड को समझाया था कि वाई अगर स्टार्टिंग में है, जैसे याक हो गया, यस हो गया, येलो हो गया। अगर वाई स्टार्टिंग में है, फर्स्ट में, पहली जगह पे फर्स्ट प्लेस है अगर वाई का, तो वो हमको क्या साउंड देता है? वो हमको साउंड देता है य की। कौन सी साउंड देता है बेटा? य की साउंड देता है। ओके, और अगर वाई हमारा लास्ट में होता है, फाइन, वर्ड के लास्ट में अगर वाई है तो हमें वो क्या साउंड देगा? ठीक है, तो सबसे पहले लेते हैं इस केस को। इसमें देखिए फाइनल साउंड को मैंने 2 पार्ट्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट पार्ट हम लेते हैं कि अगर कोई भी ऐसा वर्ड जिसमें कोई वॉवल नहीं है, ठीक है, या सिंगल वॉवल हो सकता है या कोई भी वॉवल नहीं है, ओके, उसमें अगर वाई लास्ट में है, ठीक है, जैसे क्राई, ओके, आई, तो ये दे रहा है हमें आई की लॉन्ग साउंड। फाइन, तो ये दे रहा है हमें आई की लॉन्ग साउंड दे रहा है, क्राई, क्राई। ओके, इसको मैं एक्सप्लेन करती हूँ भाई दोबारा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक वॉवल, ये वाई को भी हम वॉवल मानते हैं, ठीक है, तो ये ए और ये वाई, ये 2 वॉवल हो गए। तो वो वर्ड्स जिसमें एक से ज्यादा वॉवल हो, ठीक है, वो वर्ड्स जिसमें एक से ज्यादा वॉवल होते हैं, उसमें अगर लास्ट में वाई आता है तो उसको हम पढ़ते हैं आई की शॉर्ट साउंड। आई का शॉर्ट साउंड, आई का शॉर्ट साउंड क्या होता है? ई, ओके, ई, फाइन। या फिर हम कह सकते हैं कि ई का लॉन्ग साउंड, फाइन, ई का, ई, इस वाली ई का, डबल ई का जो साउंड होता है वो क्या होता है? लॉन्ग ई, ओके, जैसे फील, इस तरह से। या तो हम कह सकते हैं कि ये यहाँ पे लॉन्ग ई का साउंड दे रहा है, या फिर ये कहें कि आई का शॉर्ट साउंड, आई का शॉर्ट साउंड क्या होता है? शिप, ई, शिप, या टिप, ई, ई, ओके। तो दोनों तरह से हम इसे मान सकते हैं कि या तो ये हम ये बोल सकते हैं कि आई का ये शॉर्ट साउंड दे रहा है, या हम ये कह सकते हैं कि ई का लॉन्ग साउंड दे रहा है, क्योंकि दोनों जो साउंड है वो सेम है। ओके, इन दिस केस। चलिए अभी इसको हम एक्सप्लेन में समझते हैं कि वो कौन कौन से वर्ड्स हैं जिनमें आई का साउंड आता है। फाइन, उसके कुछ एक्सेप्शंस हैं कि नहीं वो देखेंगे बेटा, और देखेंगे कि जिसमें वाई के लास्ट, वाई एज अ फाइनल साउंड वो हमको ई की साउंड दे रहा है, तो वो कौन कौन से वर्ड्स है, उसमें क्या कोई एक्सेप्शंस है, तो वो हम देखते हैं। हाँ जी बेटा, अब ये वो वर्ड्स हैं जिनमें वर्ड के लास्ट में क्या लिखा है? वर्ड के लास्ट में लिखा है बेटा वाई। क्या लिखा है? वाई। ओके, मैंने आपको बताया था कि वो वर्ड्स जिनमें कोई वॉवल नहीं है या जिनमें एक सिंगल वॉवल है, उसके लास्ट में अगर वाई आता है तो हम उसको पढ़ते हैं लॉन्ग आई। क्या पढ़ते हैं बेटा? इसको हम पढ़ते हैं लॉन्ग आई का साउंड। यानी लॉन्ग आई का साउंड क्या होता है? आई। ओके, जैसे हमने पढ़ा क्राई। फाइन, अब देखिए इसमें माय, लॉन्ग आई की साउंड आ रही है। बाय, इसमें भी लॉन्ग आई की साउंड आ रही है। बाय, देखिए इसमें एक सिंगल वॉवल है बट फिर भी हम इसको बाय पढ़ते हैं, बाय। ओके, बाय मीन्स खरीदना। गाय,
ओके, देखिए इसमें एक सिंगल वॉवल है और उसके बाद वाई आ रहा है, तो हमें लॉन्ग आई की साउंड दे रहा है। ड्राई, फ्लाई, शाई, स्काई, ट्राई, वाई, स्पाई। ओके, तो बेटा फाइनल साउंड में जिन वर्ड्स में कोई वॉवल नहीं है, जैसे ड्राई, फ्लाई, शाई, इनमें कोई वॉवल नहीं है, ओके, और लास्ट में वाई है, तो हम इसको पढ़ते हैं आई, लॉन्ग आई। ओके, इसी तरह से मैंने आपको बताया था, या तो कोई वॉवल नहीं है या फिर सिंगल वॉवल है। सिंगल वॉवल मीन्स लाइक यहाँ पे है, देखिए जैसे गाय, यहाँ पे जैसे बाय, सिंगल वॉवल है और लास्ट में वाई है, तो हम उसको पढ़ते हैं लॉन्ग आई। तो क्या साउंड पढ़ते हैं बेटा हम उसको? लॉन्ग आई। अब देखिए यहाँ मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं जिनके लास्ट में वाई है, बट वो साउंड देते हैं लॉन्ग आई की। मैंने बोला ओनली वन वॉवल या कोई वॉवल नहीं, पर इन वर्ड्स में क्या है बेटा, ये वो वर्ड्स हैं जो लॉन्ग है, इनमें एक से ज्यादा वॉवल्स हैं। देखिए अर्थ, ड्रैगन, ब्लो, ओके, इनमें है, पर ये लास्ट में वाई तो है इनके, पर ये साउंड देते हैं लॉन्ग आई की। उसका क्या रीजन है बेटा? ये कंपाउंड वर्ड्स हैं। कंपाउंड यानी दो इंडिविजुअल वर्ड्स को जोड़ के एक वर्ड बनाया गया है। जैसे ये है बटरफ्लाई, ओके, इसमें है ड्रैगन फ्लाई, ब्लो फ्लाई, तो ये एक इंडिविजुअल वर्ड है हमारा। बटरफ्लाई, ड्रैगन, ब्लो, ये हमारा एक इंडिविजुअल वर्ड है जिसके लास्ट में हमने फ्लाई शब्द यूज किया है। ओके, तो इसलिए क्योंकि ये कंपाउंड वर्ड है, अगर हम इसको, जैसे बेटा मैंने आपको बोला था सिलेबल्स में हम वर्ड्स को टुकड़ों में बांटते, तो हमें समझ में आता है कि हमें उसे कैसे पढ़ना है। तो अगर हम इसको इस तरह से अगर हम डिवाइड करते हैं सिलेबल्स में, तो हमारा लास्ट में ये फ्लाई जो बचता है ये इतना ही बच जाता है, ठीक है। तो हम इसको एक इंडिविजुअल वर्ड की तरह अगर पढ़ते हैं तो ये इसको हम फ्लाई पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप इसको एक्सेप्शंस भी मान सकते हैं, पर सिलेबल सीखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि एक्सेप्शंस नहीं है, ये एक्चुअल में रूल फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि सिलेबल्स जो होते हैं वो वर्ड्स को डिवाइड करते हैं उनको रीड करने के हिसाब से कि हमें उसको कैसे रीड करना है, फाइन। तो वो एक इंडिविजुअल वर्ड जब बन जाएगा तो वो देगा हमको फ्लाई, वो सिंगल ही रहेगा, तो फिर वो इसी रूल को फॉलो करेगा कि इसके बीच में, क्योंकि ये एक इंडिविजुअल वर्ड बन जाएगा, इसके बीच में कोई भी वॉवल नहीं है, इसलिए हम इसका लॉन्ग साउंड पढ़ेंगे, इसको हम लॉन्ग साउंड ऑफ आई ही पढ़ेंगे, फ्लाई, फ्लाई। ओके, जैसे पिगस्टाई, पिगस्टाई मीन्स जहाँ पे पिग्स को रखा जाता है, पिगस्टाई। तो इसमें भी देखिए वाई साउंड है, इसको भी अगर हम सिलेबल्स की तरह अगर हम इसको बांटते हैं तो ये पिग अलग हो जाएगा, स्टाई अलग हो जाएगा। तो इसमें भी ये ऐसे 3 लेटर वर्ड की तरह हम इसको पढ़ेंगे, तो कैसे पढ़ेंगे? स्टाई, कैसे पढ़ेंगे? स्टाई। तो आप जब तक हम सिलेबल्स अपने कंप्लीट नहीं करते हैं तब तक आप इन वर्ड्स को एक्सेप्शंस की तरह याद कर सकते हैं कि ये वो वर्ड्स हैं जिनके लास्ट में वाई आता है, ठीक है, उनमें एक से ज्यादा वॉवल्स हैं और फिर भी हम उसको लास्ट में आई ही पढ़ते हैं, क्योंकि हमारा रूल क्या है? हमारा रूल ये है कि या तो कोई वॉवल ना हो या फिर सिंगल वॉवल हो, तो ही उसको हमें आई पढ़ना है। पर इनमें तो ज्यादा है, पर फिर भी हम इसको लास्ट में आई ही पढ़ते हैं। बटरफ्लाई, ड्रैगन फ्लाई, ब्लो फ्लाई, पिगस्टाई। ओके बेटा, तो समझ आया आपको कि फाइनल साउंड में जब वर्ड्स के अंदर सिंगल वॉवल हो या कोई वॉवल ना हो तो उसको लास्ट में हम पढ़ते हैं लॉन्ग आई। ओके, अब नेक्स्ट हम समझते हैं कि इसमें ये वाला पैटर्न अब समझेंगे आप कि अगर एक से ज्यादा वॉवल्स है तो हमें वाई को कैसे पढ़ना है लास्ट में। हाँ जी बेटा, वाई का ये फाइनल साउंड करने से पहले मैंने सोचा आपके लिए ये कुछ वर्ड्स हैं जो एक्सेप्शन है लॉन्ग आई रूल की। ओके, एक्सेप्शंस मीन्स लाइक हमारा ये रूल ये कहता है कि जहाँ पे कोई वॉवल नहीं है या जहाँ पे सिंगल वॉवल है वहाँ पे लास्ट में अगर वाई आता है तो वो लॉन्ग आई की साउंड देगा। लॉन्ग आई मीन्स जैसे क्राई आई,
तो पीछे मैंने आपको वर्ड्स बताए। अब यहाँ पे कुछ वर्ड्स हैं बेटा, आप उनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और वर्ड्स अगर आपको इससे रिलेटेड चाहिए तो फ्यू वर्ड्स और भी हैं, अगर आप बोलेंगे तो मैं वो भी डाल दूँगी बाद में इसको। पर इसमें आप देखिए ये वो वर्ड्स हैं जिनमें एक से ज़्यादा वॉवल्स हैं, ठीक है। जैसे रिप्लाई, देखिए यहाँ पे ये आई, लॉन्ग आई की साउंड दे रहा है। फाइन। अप्लाई, यहाँ पे भी लॉन्ग आई की साउंड दे रहा है। डिनाई, आई। तो ये वो सारे वर्ड्स जिनमें भी देखिए नोटिफाई, टेरिफाई, सेटिस्फाई, क्वालिफाई, जस्टिफाई, यूनिफाई, कंप्लाई, सप्लाई, आइडेंटिफाई, जुलाई। ओके, इन सभी वर्ड्स में बेटा अगर आप देखते हैं तो इसमें एक से ज़्यादा वॉवल्स हैं। ओके, एक से ज़्यादा वॉवल्स हैं इसमें। सप्लाई, आइडेंटिफाई, जुलाई, इन सभी वर्ड्स में एक से ज़्यादा वॉवल्स हैं, पर फिर भी वाई हमको लास्ट में कौन सी साउंड दे रहा है? आई की साउंड दे रहा है। तो जो हमारा एक रूल है कि अगर कोई वर्ड, किसी वर्ड में कोई वॉवल नहीं है या सिंगल वॉवल है तो लास्ट में आई पढ़ना है वाई को, तो ये उस रूल के एक्सेप्शंस हैं। ओके, इनमें और अदरवाइज बेटा जब हम सिलेबल्स करेंगे उसमें हम इसको और ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं, इसको क्लियर करना और ज़्यादा आसान हो जाएगा। इन्हीं वर्ड्स को मैं दोबारा जब हम सिलेबल्स करेंगे मैं आपको बताऊंगी कि ये एक्सेप्शंस नहीं है, एक्चुअली में ये टू वर्ड्स हैं और जो लास्ट का ये वर्ड है वो एक सिंगल वर्ड, जैसे कंप्लाई, तो उसको ये एक सिंगल वर्ड मानता है, इसलिए यहाँ पे वो आई की साउंड देता है। यूनिफाई में जब हम सिलेबल्स के हिसाब से हम इसको बांटेंगे तो ये हमारा इस तरह से आएगा। ओके, यूनिफाई, तो यहाँ पे ये हमें एक सिंगल रह जाएगा, तो ये हमको लॉन्ग आई की साउंड देगा। इस तरह से जुलाई, सिलेबल्स में जब हम वर्ड्स को बांटते हैं तो हमें पता चलता है कि वो एक्चुअल में एक सिंगल वर्ड है, उसमें हमको किस वॉवल की लॉन्ग साउंड देनी है, कहाँ पे हमें शॉर्ट साउंड। ठीक है बेटा, बट फॉर द टाइमिंग ये वो वर्ड्स हैं जो रूटीन में हम यूज करते हैं इनको, फाइन, और ये हमारे इस रूल के एक्सेप्शंस हैं। ये एक से ज्यादा वॉवल्स हैं बट फिर भी वो हमको साउंड दे रहे हैं लॉन्ग आई की। ओके बेटा, अब हम करेंगे हमारा ये पार्ट 2 कि एक से ज्यादा वॉवल्स होते हैं तो वो लास्ट में हमको ई की साउंड देता है, लॉन्ग ई की साउंड देता है। चलिए अब वो देखते हैं बेटा। हाँ जी बेटा, अब हम कर रहे हैं फाइनल साउंड का सेकेंड पार्ट। पहला रूल मैं आपको बेटा अच्छे से समझा चुकी हूँ। अब ये सेकेंड में ये हमें ये कहता है, हमारा जो रूल है वो ये कहता है कि जिन वर्ड्स में एक से ज्यादा वॉवल होते हैं, ठीक है, एक से ज्यादा, जैसे हमारा बी, वाई को हम अपना वॉवल काउंट करते हैं बेटा, तो इसलिए हम ये मानते हैं कि इसमें 2 वॉवल्स हैं। ठीक है, तो वो वर्ड्स जिनमें एक से ज्यादा वॉवल होते हैं और उनके लास्ट में अगर वाई आता है तो हम उसको पढ़ते हैं, ई का लॉन्ग साउंड क्या होता है बेटा? ई, और आई का शॉर्ट साउंड क्या होता है? ई। तो हम दोनों ही मान सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि आई का ये है शॉर्ट साउंड या फिर ई का है ये लॉन्ग साउंड। ओके बेटा, फाइन। तो जैसे इसमें एक से ज्यादा वॉवल है तो सिटी, यहाँ पे ये ई डबल लॉन्ग ई की साउंड दे रहा है, या फिर हम कह सकते हैं कि आई की शॉर्ट साउंड दे रहा है। जैसे आई का शॉर्ट साउंड कैसे होता है बेटा? जैसे हम लिखते हैं टिप, टिप, ई। ओके, तो या तो हम बोले कि ये लॉन्ग साउंड दे रहा है ई का, या शॉर्ट साउंड दे रहा है आई का। फाइन, इजी, तो लास्ट में ई बोलता है। ओके, इस तरह से याद रख सकते हैं कि लास्ट में वो ई साउंड करेगा। ओके, तो अगर आपको शॉर्ट एंड लॉन्ग नहीं भी याद रहता है तो बस इतना याद रखिए कि एक से ज्यादा वॉवल है तो वो लास्ट में ई बोलेगा, उसका साउंड क्या रहेगा? ई रहेगा। वेरी गुड। जैसे इजी,
यहाँ पे। ओके, लेडी, देखिए 2 वॉवल्स हैं, वाई को भी हम वॉवल काउंट करते हैं, इसमें 2 वॉवल्स हैं, तो लास्ट में ले डी। ओके, ने वी, फाइन। इसी तरह से देखिए इसमें ओनली, पोनी, टाइडी, अगली, जॉली, लकी, पार्टी, आर कंट्रोल साउंड, पार्टी। ओके, रेनी, स्टोरी, यनी, फाइन। तो जिन वर्ड्स में एक से ज्यादा वॉवल्स हैं उनमें अगर लास्ट में वाई आता है तो हम उसको ई पढ़ेंगे, फाइन। उसको लॉन्ग एंड शॉर्ट अगर आपको नहीं भी याद रहता बेटा, तो सिर्फ आप इतना याद रखिए कि ऐसे अगर लॉन्ग वर्ड है जिसमें एक से ज्यादा वॉवल हैं तो उसमें अगर लास्ट में वाई आता है तो हम उसको पढ़ेंगे ई। क्या पढ़ेंगे? ई। जैसे जॉली, लकी, पार्टी। ओके, इसलिए वाई हमें यहाँ ई का साउंड देगा। ओके, फाइन, ठीक है बेटा। तो आज की वीडियो में इतना ही बेटा। आज हमने सीखा कि वाई अगर लास्ट में आता है, फाइन, वाई अगर हमारे वर्ड्स के लास्ट में आता है तो उसमें हमारे 2 रूल्स हैं। हमने दोनों रूल्स को देखा बेटा, इनकी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और नए वर्ड ढूंढिए जिनमें सिंगल वॉवल है या कोई वॉवल नहीं है, और चेक करिए वहाँ लास्ट में आई साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। और इसमें बेटा एक्सेप्शंस एज तो मुझे अभी कोई नहीं मिले। इसमें जितने भी वर्ड्स हैं जिसमें एक से ज्यादा वॉवल है उसमें वाई हमेशा ई की साउंड ही देता है, ठीक है बेटा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे अगर वाई हमारा मिडिल में आता है तो फिर कौन सी साउंड देगा, ई बोलेगा या आई बोलेगा, वो हम देखेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बेटा टेक केयर।